नमस्कार दोस्तों, आप फिर से मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। देखो, मैं अभी ये ट्रैक्टर इमल्शन शाइन है जो कि येलो शेड में मिक्स कर रहा हूँ। और ये पूरा मिक्स करने के बाद इसको अपने को दीवार पे अप्लाई करने का है। तो दीवार पे इसको कैसे अप्लाई किया जाता है, कैसे नहीं, इसकी प्रोसीजर पूरे वीडियो में आप देखते रहिए। अभी फ़िलहाल मैं इसको मिक्स कर रहा हूँ और ये पूरा मिक्स होने के बाद दूसरी बादली में अपन इसको निकाल देंगे। अभी मैं दूसरी बादली में इसको निकाल दे रहा हूँ। इसकी एक दो पलटी मारूंगा बादली में, अलट पलट करके। ये पूरा अलट पलट होने के बाद अच्छे से मिक्स हो जाता है। और पूरा मिक्स होने के बाद अभी इसको दीवार पे अप्लाई कर देंगे।